अरे राम जी, अरे अरे राम जी, बात घणो दुखे रे। अरे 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 राम जी, ना खांसी रो पापा कदा कटी। हाँ, खांसी तो मने लेन जाई। हो अब इन नहीं तो बारे कोई दवाई पूरी लान दे कोनी गोली होली है ना। खांसी मने लागे है कि मने ले जाए या खांसी। अरे आ खांसी नहीं जावे, आ खांसी मने हाथ लेन जाई। हमें इतना दिन यहाँ है माचो झेलती हो न माचारी बाणे टूटन ढोगी पर हमें मारो कई वेला है। अरे राम जी, अरे राम जी, हदी हदी उठा ले। अरे राम जी, मने मत उठाई जे पड़ोसन उठा ले। अरे राम, पड़ोसन उठा ले राम जी। मैं मरनो घणी डरूं, मने मने डर घणो लागे रे। अरे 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 राम जी, ओ पग, अरे पग, अरे पग है कि नहीं है। अरे ओ अरे राम जी, अरे राम जी रे। अरे राम, अरे अरे राम अरे राम जी रे। अरे मां तो घणो दुखे रे। खांसी तो माता री नसा कुत्ता भूसे दी भूसे। अरे रात रे तो कुत्ता भूसे है एक माता री नसा भूसे रे। एक महीनो होगो आ खांसी हवल नहीं रे। अरे ही घणो पड़े। अरे अरे बीननी, ए बीननी, हां काई है। अरे कटे मरी अटी आवे कनी। अरे तू तो घर में काम में लागोड़ी रही जे अने हाउ बापड़ी पड़ी पड़ी देख ले मोचो टूट गो। एक महीनो जो मंदी तने लागे मार मुंडो किती बीमार हूं मैं। अरे अरे एक महीनो यो मंदी पड़ी। बीन नहीं यूं नहीं कोई दवाई गोली लान देऊं मने लागे मार मुंडो देख लो है। हजार हड़ पड़िया दाप दोन खाने एक महीनो यो थन लागे मार मुंडो में मंदी एक महीनो यो। अरे अरे राम जी, अरे राम जी रे। ओ हो अरे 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 राम, अरे अरे बीननी, अरे तो कटा की करे है। अरे आराम खावे पिए आने कई टेंशन है मरे तो मरे। अरे अरे उता कई हो दे नो टाइम देख ना बस उता ही उतारे काम काज नहीं उजे थाने। कई अरे अरे करो। अरे कले तो कमरो लागोड़ो है लाइनो तो झगड़ा लागोड़ा। जीव रे झगड़ा अम्मा झगड़ा कोन नहीं तो जीव झगड़ा करे झगड़ा करवा करी मारी बात सुन ले। हां करो कई उल्टे बढ़ते मत। अरे थने तो कमरी लागोड़ी है तो मैं होरी कोनी होती तो होरा बड़ी होरी होती थन ठाए दोरा की करो तो राता खांसी खने आ खांसी इतनी हले हां तो माता री नसा कुत्तो भूसे जी भूसे कुत्तो किसे करे बहु रात है। हां जो खांसी अरे माता दुखे ओ थाने दासी आवे खांसी हले। ओ अरे थने दिखे कोनी थने कामरी दिखे मार मुंडो लागे कोनी। ए मीनो यो मैं हुती हूं अरे हां हां थने दिखे मार मुंडो देख दिक्कत है। हां कितनी बीमार हूं मैं। अरे बेचा बीमार हो गए हैं। अब तू यूं कर हां हाँ खांसी मने लागे बीननी मने लेन जा। नहीं सासू जी एडी बाता मत करो थे उठ जो बाद में लड़ू क्यों। अच्छा थने लड़नी पड़ी है। हाँ। सोच ले बीननी तू मने की यूं कर मने सपा का नीचे भर्ती कर। बढ़ती मने एक दिन घर आवड़े कोनी। थने एक दिन नहीं आवड़े पण मारी हालत तो देख। अरे दासीरा काई घणा इलाज है तेरो मतलब आ थोड़ी है कि ते मर जाओ या तने हॉस्पिटल भर्ती करा दो। सासू जी मथाणो लड़ू तो काई हो बाकी मत आऊं वो काई किया करे वो प्रेम घणो करू तंग बिना मने एक मिनट कोनी आवड़े। अरे रोन जी अरे बात सुनो अरे छाती रमाई नहीं बे छाती रा दो किहाड़ी है नहीं यूं जो बे खांसी आले नहीं
ते फड़क फड़क खुल जा ओ दोरी दासी आवे नहीं दोसी दोरी को बात उनो मत दवाई ले लो देख दवाई ले लो सपा का भर्ती कर दे हां ए मैं इतना मोटा मोटा इंजेक्शन है नी हां मैं इतना मोटा मोटा इंजेक्शन दो एक लगवा मत दे इंजेक्शन कौन लगवा दे मैं दवाई ले रहा हूं दवाई दासी मैं ले रहा हूं दवाई छोक की दवाई लावे हां छोक की दवाई ले रहा हूं थाना में अरे बिंदनी अरे राम जी ले रहा हूं मैं अरे राम हां तो कोनो दुखे रे बिंदनी हां खाइयो अरे अटिया हां मारी बात सुन ले खाई आ दवाई खांसी नहीं जावे तो मैं ठंडा इतनी गोलियां खाई थी मैं इतनी हरी ई से पी ली यो करो थाने मारी बात सुन ले दूसरा दिन बुलाऊं दिखानो अरे हॉस्पिटल दूसरा दिन फाचा बुले जे हां हां नवा बुला तो बुला दे अरे रेलवे में काई ना पूरी सपा का भर्ती कर दूसरा जी अरे ओ दूसरा जी दूसरा दिन कह जे सपा का भर्ती कर और वो मोटो इंजेक्शन आवे बेटा ना कहीं गए हटाओ अरे कहे बेटा कहे अरे आने तबीयत ठीक होनी देखो हैं सासुर जी तबीयत ठीक होनी अरे का सब दिन हो गया दसो आधा तो फगड़ा करेगा फटा करी जाएंगे सेवा सही कराना है चाहे हाँ फगड़ा करूं हाँ। अरे चलो है कभी रात लगे आप आई बीमार है अरे देखो चलो देखो मार सर हम तो कोई होचो इन बारे में मैं तो हॉस्पिटल ले लाला सपा का हां अरे सपा ने खर्चे सपा को का लागे जो खर्चो कम 2-3 हजार लागी हाँ और 5,000 में पूरा हो जी कंप्लीट अरे 3,000 5,000 रुपया तो चेकअप कराना पड़ियो अरे बेटा 5,000 में थार नवी हासु आ जाई हां नवी हंसो आ जाई हाँ अच्छा तो नवी लाऊं ने बैठा हूं तो 5,000 में तो પછી ખર્ચો अरे ના લગાવા देखो 5,000 लगाओ तो दौड़ હવે मारे माथे એને मारा माँ तो हैंग रात घुसे એને छाती में रस्सी पड़ गई ए तो नवी लाऊं ने राजी है सपा का 5,000 रुपए नहीं लगा मारे माथे हैं મારે કેમ તો આલે થારે જો કરવાનું कर ले हाँ थे हां मैं तो बार जाऊं मां बात सुनो मां बात सुनो मां बात सुनो वो 5,000 नहीं लागे ना यानी मां दवाई एडी बड़ा ले रहा हूं जगाऊं थाने हो रही मरू कौन मैं मां मैं मने दूसरा जी नहीं लिया वाला मरी जो हां मरू कौन मां पाछे हां जे मर गई नी तो इन हवेली चालू मेर फिरूला इन हवेली में मारी घणी याद है अरे मारी हवेली में जीव है हैंग रात आडा बजूला मर गई तो हो ए आलो पियो दवाई पियो लो अरे कहीं दवाई दवाई हां हाँ दवाई लाई है हां नवी नवी पहले तो घणी पी थी यो एक तो आवड़ू जी थाने ध्यान आगे इतनी दवाई खाई जो मेडिकल बन को पेट में जैसी जड़ी दवाई मिले अटे हनी माता ये खुलखुलिया खांसी है मिले ले लो मेडिकल बन को मैं मेडिकल बन गयो लो अपना एक मेडिकल में एक बड़ा गाल ले दवाई इन्हीं तो वो करी अलग आवे अलग करना छोकी है एकदम देसी दवाई ये पीता ही मतलब खाना नहीं आपकी नहीं लान दी मौज करो नहीं मैं पी लूं मैं पी लूं दवाई तो दूसरी है हां दूसरी आखिरी हां अरे दवाई पीऊं तो देखो वाह वाह हाँ वो जो ओड नो जो अरे अभी नहीं हाँ बर्बाद हो खांसी से जाए हाँ उड़ची खांसी काई इनमें मोटा मोटा लोग उड़ गया मोटा मोटा घर परिवार उड़ गया बंगला रा बंगला उड़ गया मेल रा मेल उड़ गया हवेलिया री हवेलिया उड़ गई है उड़ गया बंगला उड़ गए मारी खांसी थोड़ी थोड़ी की उड़ गई या तो ठाई बम पड़ी थे हो जो थोड़ा रेस्ट करनो ही दवाई ले अरे काशी जाई जे पर हमें बंगला उठ का है हाँ हाँ दवाई तो करी पाई जी में हो रही हुई मारे हाँ ओहो बीनी आज तो पूछा बिन दवाई है दवाई की मेडिकल में लाई है हैं बिननी ओ बिननी हां काई क्यों अरे क्या फरे हुई थाने हाँ हुई वाह वाह मथाने क्यों ना दवाई थाने बिल्कुल कार करी दवाई कटू लाई तू कट ले क्यों काई करना थाने ए बिननी मारी बात सुन ले दवाई तो देख आगे की नहीं बड़ा काम आवे ये तो अबार क्या चीज है काम आए तो मैं देते हूं ये देख आज तो मार मुंडो ही थोड़ो छोको हां दवाई थांडा है मारे यूं रात रा नींद आराम हुई आराम हुई हाँ और देख ले
आज तो मुंडो थोड़ो छोको दिखे छोको दिखे हाँ। हाँ एकदम छोको दिखे देखो हल 100 साल आ काले आज 50 अरे काले तो मारो मुंडो यूं लटक्योड़ो हो लटकेड़ो आज छट गयो फास आज छडियो थोड़ो हाँ, छट पण मने एक बात बता बा दवाई किसी मेडिकल में लाई बा लाण काकी जी है नी जको बानी खांसी घणी ओड़ी अच्छा। जको बानी थोड़ी तो ले रे मारू कौन ले रही है दवाइयां तो मने बता दे कितना संघर्ष करो मैं की वास्ते काले बा ससुरा जी बात की ना कि दूजे हासो जी लिया मारा संटा नहीं है कलेजर मत लागी बाबा तीर। तीर बस तीर काल तीर जाओ। लगी जो को ध्यान नहीं है मैं कितनी लातान मुक्का खाई 4 लाता खाई 4 और मोटी मोटी मार तो गंबर में ना निशान हो मिले है आ आ गई गई आ बेदणे आ ईमान थोड़ो छाटो पड़ियो वो कटी गयो है कट गयो ईमान थोड़ो छाटो पड़ियो मारी बात हुन भी हाँ। देख मारे जीव में हो रही के बी दवाई रो नाम का ये मैंने ओ तो बताए अरे तो नाम रखाई करो दवाई दे दी बात ने अरे आवड़ो क्या दे ए बेटा ए थारो उसरा आज तो तनक जोर जोर की कर बोले तभी ठीक होएगी थी कहीं हां ठीक होगी अब थे तो हो जियो घणोई तो यो के दूजी हाउ आजी थारे पर हाउ दूजी की कराई मारे वो इतनी बढ़िया दवाई दी मैं हाउड़ो बचा तो दिया मारा 4-5 हजार हां तो 4-5 हजार कौन कर दिया मैं तो फोकट की लई खाली 4-5 एक लाता ही खाई खाली और की नहीं अरे के लाता खाई रही जब दमड़ी तो नहीं गई अपने हाँ। हां दमड़ी नहीं जान रही आ तो आते तो नाटक करती ना करती नाटक नहीं नाटक तो कौन करा बीमारी तो ही हो और डैडी बात बताओ दवाई की पिलाई तू भाई मैं हुसरो जी झूठी बात नहीं क्यों ने हाथ साथ बता दे बेटा मैं नहीं लाता खाई खाली लाता खाई बस लाता वाली दवाई लाता दवाई हां तो मन काकी जी ने खांसी ओड़ी है तो दो चार लाता ठोक दूं मैं जान अरे नहीं तो बे पूरा जा उठ जाला लाता ठोकी तो थू लाता खाई जन मारी खांसी आवड़ोगी लेकिन मन ला ठोकी कोनी बोथे पूछो तोरी तो कौन हां मारे बेटो नहीं तो बेटा क्यों ठोगी मन ला तो वो काई है के दवाई में नहीं मकाइयो वो ओठाड़ो मूत ले ना तो वो मूत्यो ना तो 2 लाता ठोकी मार कमर फिर दवाई पाई तो मूत मूत वो पायो तने मने हाँ। ओ देखो शर्म आई है शर्म आई मारे ऊट मूत हां तो मने बचा आयो ए ऊट मूत फाट काटू अरे मेरे ऊट मूत बाजू अरे मारे किने पड़ा तारे ऊट मूत अरे सब बेटा अरे करो मारे बात कर ऊट मूत हम बात कर आकर करो कपड़ा मारे ऊट मूत पे तो शर्म नहीं आई चली गई और बहुत है ये क्या है ए इतो उगला ऊट उगला मूत पाए दियो मने तने शर्म नहीं आई मने आड़ा मूत पाए उगलो तने कीड़ा पड़े एक तो मार बे सासू जी कणे आय कईटा पानी पानी उन्हें नारो पानी पानी जा शांति आजा आजा जा एक हे छरी हे हे किडनैप करियो घर में अरे मैंने किडनैप कर नहीं करो हे पकड़ो छोड़ो छोड़ा छोड़ा अरे मारे कनु कोई करो थे छोड़ा मन हिले जाओ थे मारो कोई कौन है पकड़ो हट पकड़ हट पकड़ो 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 जाओ थे मन हिले जाओ थे अरे छोड़ा ए अरे मन हिले जाओ मन चल चल चलो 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 ये हमारे चल चल मैंने छोड़ा चलो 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 बांधो बांधो ए छोरे चल बांधो बांधो इसको बांधो आवाज नीचे आवाज नीचे बांधो इसको बांधो बड़े बांध बस चुप मन क्यों होते हैं ए आवाज नीचे बांधो इसको पूरा बांधो बांधो मैं तो क्या कर रही हूं ए कौन है तू सारे में घर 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 कौन है मार करे मारे सासू जी चक्कू लगा यदि माने सीधो चक्कू मत लगाओ सासू जी घरे सारे घर में कौन है सासू जी रुपया कितना के घर में रुपया रुपया मैं ही नहीं दे के मार सासू जी कने बस पकड़ इन
पकड़ मैं आम जाऊं हट नंबर बोल सारा मन का पड़ियो नंबर बोल नंबर हाँ नंबर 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 713 हाँ अरे रुक जा बोल पकड़ ये उस्ताद है एक चक्कू बता फिस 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 करा दूंगा फिस नंबर बोल एक हैं एक एक गले एक को फोन स्टार्ट दिया कर नो स्टार्ट रे नो नौ नौ हाँ नौ नौ हाथ हाथ नौ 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 ढेर सीधा बोल पाँच पाँच नंबर बोल पाँच योनी माने पकड़ सासू जी कट गया मार पकड़ गई पकड़ पकड़ यूं रख यूं उठा हाँ नंबर बोल 5 हाँ हाँ सीधी बोल 9 8 6 9 12 13 मैं जोड़ दो मैं जाऊं हेलो सासू जी मेरे को ना चुप हेलो हेलो कौन बोलो हाँ कौन थे फोन लगा थे बोलो कौन बोलो मैं गुंडो बोलो गुंडो गुंडो हाँ केड़ो गुंडो बोलियो केड़ी रो केड़ो गुंडो अरे गुंडो नहीं गुंडो गुंडो अरे गुंडो केने बोले भाई थारो काई खायो मैं अरे गुंडो नहीं गुंडो बोलो गुंडो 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 अरे भेड़ भूंडिया मार भैर नाम है भूंडिया तो गुंडो केड़ो है बॉडी है खेड़ी है केड़ो गुंडो अरे बीजने मैं कब्जा में कर ली हूँ किडनैप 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 अरे मारी बींदनी कब्जा कोनी पहने मारी बींदनी तो कुर्ती कांदली पहने अरे अरे बीड़े थारे हम कब बोली है थाने पड़े सारे बीड़े थारे हम कब बोली है बोली अरे मैं गुंडो बोलूं अरे गुंडो केड़ो खेड़ी रो है बॉडी रो है ए राम मैं जाऊं केड़ो रोवे है गुंडा अरे थारे हम बैठी है मैं जाऊं अरे देख आओ मारी बात उन ले थारी बीनड़ी मारे कब्जा में है अरे एक पेटी लावेला तो दूंगा मैं थारी बीनड़ी ने अरे मारी बींदनी तो नहीं कब्जा नहीं पहना कुर्ती कांदली पहने केड़ो कब्जो कर लियो देख मारी बात सुन देख आवाज है और हो रही है आवाज सुन ले वही गुंडा एक पेटी आवाज सुन ले पहले एक बार दे रो अरे बींदनी अरे वो क्यों है अरे बींदनी चुप सुन ली एक पेटी लिया बीनड़ी ले जा एक पेटी हाँ बस एक पेटी अरे पेटी तो 20 पड़ी है हमारे कने एक ही मांगे तो 20 दे दूं क्या गुंडो है ठीक है एक पेटी फटाफट लेना हो फटाफट पेटी ले रहा हूं हाँ एक पेटी में सारी बीनड़ी आजाद अरे गुंडा भाई है की जगह तो तेरे घर के पीछे जो खेजड़ी है खेजड़ी के अंदर बैठे हम खेजड़ी के अंदर हाँ खेजड़ी के नीचे हमारे ले ना एक पेटी आऊं ओके बड़ा कम रेगो एक पेटी आएगी अब क्या एक पेटी अपन मजा जी अपन मैं जाऊं एक पेटी चुप अरे पेटी अरे ला अरे सासू जी खायो अरे वो काय करा थाने बांधी क्यों है अरे कौन आथे मैं गुंडो कालो गुंडो नहीं गुंडो भूंडे भाई बुढ़ा ही करे मैं गुंडो तो भूंडो का ना बोले भाई मारे घरी रोटी खाऊं अरे पेटी मंगाई ले आ पेटी नहीं वाह पकड़ पेटी मैं जाऊं बंदे सासू जी खोलो मैं जाऊं ए अरे खोल दे मार बीन ने पता गिनने दे रुपया लगाई है मैं छोड़ा डाटू मैं तो गड़ी सेवा करूं कई है अरे पया गड्ढे पया तो पेटी मांगी पया थोड़ी मांगिया अरे पेटी ये हम बुआ पागल कर दिए पण पागल कर दी अरे पेटी मतलब पेटी 1 लाख रुपया 1 लाख रुपया हाँ जब मिलेला
लाख रुपए मैं काटू लाऊं ये नहीं माने मन घर कड़ा ले जाओ। अरे ये नहीं मानता एक काम कर तू हाथ जा क्यों? एक खोको लेना अब जा खोको? हाँ एक नहीं खोका 3-4 पड़िया मार गए एक खोको ला तू जा एक खोको जा। तू वो भी रे मैं मन जकुर मैं मार आऊं ए चक्कू नीचे रखो ए केड़ा गुंडा नीचे रखो एक खोको फटाफट फटाफट खोको ले लो एक दवाई दो खोको ले लो मजा आएगा एक खोका एक खोको अरे खोका खोका इधर पतली छोरी के खोको कोई लाया खोको पया कर पया हैं पया कना कयो खोको ली में डॉलर खोको रुपया करोड़ रुपया खोको करोड़ रुपया हाँ करोड़ रुपया तो इनका तो हेरो छोड़ खोको यूं थोड़ी करी दे खोको ऐसी बात हो खोको खड़ा अरे डोगरी अरे सब बच्चा अरे पकड़ डोगरी गुंडा ना ला खोको लेना ला गुंडा गुंडो मंजा रे ठोको छोड़ मना या किडनैप करने। थार भी नहीं सुकरा हां मैं घर आलू मारे भी नहीं हाथ लगा नसा नहीं काट दूं मैं मारी पाऊ और हाथ लगा क्या गुंडा गुंडा में कहीं होड़ दिया चिप कर दिया एक तो मार बे सासू जी कणी आई कईटा ए मारी बात उनले चले पकड़े नहीं तो भागने की कोशिश कर दे और चेहरा में डर होना चाहिए तने हंसना नहीं चाहिए चाय करे फालतू डायलॉग बोले कौन बढ़िया चलो जल्दी आ जाओ क्या जाना जल्दी आओ हाथ छोड़ दो पकड़ ले जाने पकड़ ले हम भाई ठीक है आगे कर लो चलो एकदम से कम करो खाली मत करो पानी होने लारो पानी जा शांति आई जा एक हे छरी हे किडनैप कर दिया घर में अरे मैंने किडनैप नहीं करा पकड़ छोड़ अरे मार कर कोई करो थे मैं छोड़ मन हिल जाओ थे मारू कोई कौन है पकड़ मन हिल जाओ थे अरे छोड़